हेलो एवरीवन। ये 60 लीटर का स्टोरेज टाइप ऑफ फुल्ली ऑटोमेटिक गैस फायर वाटर हीटर है। ये खुद हम मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। ये इसमें स्टेनलेस स्टील का बर्नर वगैरह दिया गया है जो आपको गैस लाइन या गैस सिलेंडर से कनेक्ट करना है। ये सेल बॉक्स है, ये टेम्परेचर कंट्रोलर है, आप चाहे उतना टेम्परेचर सेट कर सकते हो, फिक्स 50 60। ये स्विच बोर्ड है, ये हमारा कार्ड है। फुल्ली ऑटोमेटिक है, जस्ट स्विच ऑन करना है और 10 मिनट्स में आपका पानी गर्म हो जाता है। ये इनलेट है ठंडा पानी का और ये आउटलेट है। फुल हैवी मटेरियल यूज़ किया हुआ है, कोई मेंटेनेशन नहीं है और आपको फुल फ्लो में गर्म पानी सप्लाई होगा।